रात के समय फ्रिज के अंदर सब्जियों की एक खास मीटिंग शुरू होती है। हम यहाँ कब तक पड़े रहेंगे? कोई हमें पकाता ही नहीं। अरे आराम करो। जब मैं कढ़ाई में जाता हूँ तो हर डिश स्वादिष्ट बन जाती है। 1 मिनट, मेरे बिना तो कोई रेसिपी शुरू ही नहीं होती। और मेरे बिना खुशबू कहाँ से आएगी? अरे बस करो। आज हम सब मिलकर बनेंगे मिक्स वेज सब्जी। असली स्वाद तब आता है जब सब साथ मिलकर बनते हैं।